हेलो गाइज। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउंड स्टैंडर्ड के एम्पलीफायर के बारे में, जिसके मॉडल नंबर की बात करें तो सी ए सीरीज का CA20 एम्पलीफायर है। तो दोस्तों, अगर इस एम्पलीफायर के फ्रंट पैनल की बात करें तो इसके फ्रंट पैनल में साउंड स्टैंडर्ड की ब्रांडिंग व CA20 देखने को मिलता है। तो दोस्तों, इसमें आपको दो तरीके से साउंड स्टैंडर्ड की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। एक बड़े से अक्षरों में CA20 और एक छोटे अक्षरों में CA20 लिखा हुआ देखने को मिलता है। अगर इसके वॉल्यूम नॉब की बात करें तो दोनों चैनल के वॉल्यूम नॉब देखने को मिलते हैं। दोनों वॉल्यूम के नीचे क्लास H प्रोफेशनल पावर एम्पलीफायर देखने को भी मिलता है। तो दोस्तों, अगर इस एम्पलीफायर के लाइट इंडिकेटर की बात करें तो इसमें एक्टिव, प्रोटेक्ट, सिग्नल व क्लिप लाइट देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, दोनों चैनल के लिए एयर वेंटिलेशन सिस्टम दिया गया, जो हवा अंदर आती जाती रहे ताकि क्या एम्पलीफायर ठंडा रहे। तो दोस्तों, अगर इस एम्पलीफायर के बैक पैनल की बात करें तो बैक पैनल में दो बड़े से फैन देखने को मिलते हैं, जो कि एम्पलीफायर को काफ़ी ठंडा रखते हैं। अगर सिग्नल इनपुट की बात करें तो इसमें XLR इनपुट व XLR आउटपुट ही देखने को मिलता है, जो कि आप अगर ऐसे दो एम्पलीफायर भी यूज़ करते तो आज आप उसको लिंक कर सकते हैं। स्पीकर आउटपुट में आपको स्पीकर आउटपुट व बनाना टर्मिनल भी देखने को मिलता है, जो कि आप अगर बाई चांस आपका स्पीकर सॉकेट खराबी हो जाए तो आप बनाना टर्मिनल से भी वायर कनेक्ट करके इसको यूज़ कर सकते हैं। पीछे की तरफ स्विच भी दिए गए, जिसमें आपको स्टीरियो, पैरेलल व ब्रिज मोड करने का सिस्टम दिया गया है। दोनों चैनल के लिए अलग अलग दिए गए हैं। इसमें ग्राउंड ऑन ऑफ स्विच भी दिया गया है। तो दोस्तों, अगर इस एम्पलीफायर के पीछे की तरफ आपको एक फ्यूज भी देखने को मिलता है, जो कभी भी शॉर्ट सर्किट या लाइट में कोई भी प्रॉब्लम आए तो ये फ्यूज उड़ जाए। तो दोस्तों, अगर इस एम्पलीफायर के आउटपुट की बात करें तो ये एम्पलीफायर आपको 8 ओम पर 1300 वाट पर चैनल आउटपुट देखने को मिलता है, जो कि आपको दोनों में 1300 वाट प्लस 1300 वाट आउटपुट मिलेगा, जो कि 8 ओम पर मिलता है। अगर 4 ओम्स की बात करें तो ये एम्पलीफायर 4 ओम्स पर 2025 वाट आउटपुट देखने को मिलता है। अगर इस एम्पलीफायर के 2 ओम्स की बात करें तो ये एम्पलीफायर 2 ओम्स पर 2700 वाट पर चैनल आउटपुट देखने को मिलता है। अगर इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड 8 ओम्स की बात करें तो ये एम्पलीफायर ब्रिज मोड 8 ओम्स पर 4050 वाट आउटपुट देखने को मिलता है। अगर ब्रिज मोड 4 ओम्स की बात करें तो ये एम्पलीफायर ब्रिज मोड 4 ओम्स पर आपको 5400 वाट आउटपुट देखने को मिलता है। अगर इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर की बात करें तो ये एम्पलीफायर 300 के डंपिंग फैक्टर के साथ आता है। क्लास की बात करें तो ये H क्लास का एम्पलीफायर है। अगर इस एम्पलीफायर के फ्रिक्वेंसी रिस्पांस की बात करें तो आपको 20 किलोहर्ट्ज से 20,000 किलोहर्ट्ज तक की फ्रिक्वेंसी देखने को मिलती है। तो दोस्तों, अगर अपन सिंगल बेस चलाने की बात करें इस एम्पलीफायर पे कि एक चैनल पर एक बेस और दूसरे चैनल पर एक बेस, तो आप 1000 से 1200 वाट का एक एक सिंगल बेस एक एक चैनल पर आप इजीली चला सकते हैं। अगर डुअल बेस चलाने की बात करें तो आप इस पर 1000 वाट के दो बेस एक चैनल पर और दो बेस एक चैनल पर, जो कि AES में जो 1000 वाट के बेस आते हैं उसको आप दो बेस को एक चैनल पर और दो बेस को एक चैनल पर आप इजीली चला सकते हैं। अगर चार बेस चलाने की बात करें कि एक चैनल पर चार बेस और एक चैनल पर चार बेस, यानी कि टोटल 8 बेस, तो आप 700 वाट के चार बेस एक चैनल पर और 700 वाट के चार बेस एक चैनल पर आप इजीली चला सकते हैं। अगर चार बेस के टोटल वाटेज की बात करें तो 2400 वाट आपको हो जाएगा, और यह एम्पलीफायर 2 ओम्स पर 2700 वाट देता है, तो आप 300 का हेडरूम भी मिल जाएगा और आप एम्पलीफायर भी अच्छा चलेगा और आपको बेस भी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर इस एम्पलीफायर पर टॉप चलाने की बात करें, सिंगल टॉप, जो कि एक स्पीकर और एक चेप, तो आप इस पर 1000 वाट से 1200 वाट तक का एक सिंगल टॉप भी चला सकते हैं, जिसमें स्पीकर की वाटेज की बात करें तो आप 1000 वाट का स्पीकर भी यूज़ कर सकते हैं और 1200 वाट का स्पीकर भी यूज़ कर सकते। तो दोस्तों, अगर डुअल टॉप चलाने की बात करें, यानी कि जिसमें एक टॉप में दो स्पीकर और एक टॉप में दो स्पीकर, तो आप इस पर आप 1700 वाट के एक टॉप एक चैनल पर और 1700 वाट का एक टॉप दूसरे चैनल पर आप चला सकते हैं। अगर स्पीकर के वाटेज की बात करें तो आप 800 वाट का दो स्पीकर और 100 वाट की एक चेप, इस तरह आप एक टॉप एक चैनल पर और एक टॉप दूसरे चैनल पर आप चला सकते हैं। तो डुअल टॉप यानी कि दो टॉप एक चैनल पर और दो टॉप एक चैनल पर, यानी कि टोटल चार टॉप, तो आप 1300 वाट के दो टॉप एक चैनल पर और दो
1300 वाट के 2 टॉप एक चैनल आप इजीली चला सकते हैं। जिसमें स्पीकर के वाटेज की बात करें तो आप 700 वाट के 2 स्पीकर और 100 वाट की एक एचएफ यानी कि 2 टॉप के वाटेज की बात करें तो आप 2600 वाट का लोड डाल सकते हैं, क्योंकि ये एम्पलीफायर आपको टॉप में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो इस तरह आप 4 टॉप इस एम्पलीफायर पर चला सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप एक चैनल पर एक बेस और एक चैनल पर 2 टॉप चलाना चाहे तो इसे भी आप चला सकते हैं। जैसे कि आप हजार वाट के 2 बेस के स्पीकर सिंगल एक चैनल पर और 2 टॉप 1300 वाट के यानी कि 2600 वाट के, इस तरह आप एक मिनी सेटअप भी चला सकते हैं। तो दोस्तों, अगर इस एम्पलीफायर के प्राइस की बात करें तो इस एम्पलीफायर का प्राइस अप्रोक्स मार्केट के हिसाब से 40,000 से लेकर 45,000 के बीच मार्केट के हिसाब से ऊपर नीचे चलता रहता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। तो आप लोग वीडियो देखते हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। जय हिंद, जय भारत।